मिस्टर इंदर जी, आपके लिए बहुत ही प्यारा शायरी है, ज़रा ध्यान से सुनिएगा ना, क्योंकि मैंने शायरी को सिर्फ और सिर्फ आपके लिए बनाया। चलिए फिर शायरी स्टार्ट करते हैं। इंदर जी, दीवाना हो तेरा मुझे इनकार तो नहीं, कि दीवाना हो तेरा मुझे इनकार तो नहीं, कैसे कहूँ दूँ कि मुझे तुमसे प्यार नहीं, प्यार नहीं। कुछ शरारत तो तेरी निगाहों की भी थी इंदर जी, कुछ शरारत तो तेरी निगाहों की भी थी, वरना मैं अकेले इसका तो गुनहगार तो नहीं, वरना अकेले में इसका गुनहगार तो नहीं। इंदर जी, हम आपसे बहुत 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 प्यार